अंबड आझादनगर केवल पार्क येथे दहा ते पंधरा जणांचा कोयता लाठी लोखंडी पाईपने हल्ला दोघे गंभीर जखमी एकाला पंधरा टक्के उपचार सुरू नाशिक अंबड लिंक रोड येथील आझादनगर केवल पार्क परिसरात रस्त्याच्या वादातून दहा ते पंधरा जणांनी एकत्र येत धारधार शस्त्रांनी आणि लाठ्याकाट्यांनी हल्ला केल्याची गंभीर घटना घडली आहे या हल्ल्यात शफीक युनुस कुरेशी वयवर्ष तीस व्यवसाय भंगारगाडा आणि युनुस युसुफ कुरेशी वयवर्ष एकावन्न राहणार रामकृष्णनगर गट नंबर अठ्ठ्याहत्तर लिंक रोड नाशिक हे दोघे गंभीर जखमी झाले आहेत शफीक युनुस कुरेशी याला हल्ल्यात तब्बल पंधरा टक्के पडले असून त्याला उपचारासाठी शासकीय रुग्णालयात दाखल करण्यात आलेलं आहे आणि ही घटना दिनांक तेवीस जानेवारी दोन हजार सव्वीस रोजी सायंकाळी सात वाजण्याच्या सुमारास प्लॉट नंबर एकोणीस आझादनगर केवल पार्क येथे घडली सदर ठिकाणी सुमारे सहाशे वार क्षेत्रफळाच्या प्लॉट मधून रस्ता मागणीवरून वाद निर्माण झाला या वादाचे रुपांतर थेट हिंसाचारात झाले हल्लेखोरांनी कोयता लाठी लोखंडी बाईक तसेच दगडांचा वापर करत दोघांवर प्राणघातक हल्ला केला या घटनेची माहिती मिळताच पोलिसांनी घटनास्थळी धाव घेतली असून पुढील तपास सुरू आहे या प्रकरणी संबंधित पोलीस ठाण्यात गुन्हा दाखल करण्याची प्रक्रिया सुरू असून हल्लेखोरांचा शोध घेतला जातो आहे हमारा कंफोर्ट मारा हुआ है पच्चीस साल हो गया वो जगह लेने को आज इन्होंने भी साल दो साल से पहले लिए है कम्फर्ट मारा था उसका जगह भी उन्होंने कम्पोर्ट तोड़े तोड़ने के बाद में बोले हमारा जगह यहाँ से निकल रहा है डायरेक्ट हमारे गेट के पास से जो कंपर्ट मारने गए हम दोपहर में मना कर रहे तो बोले जब इसको क्या करना है तो कर ले जाके फिर हमने जाके दोपहर में पाँच बजे साढ़े पाँच बजे कंप्लेट करे पुलिस वाले ने बोले ठीक है तुम्हारी कंप्लेट लेते हैं अभी पुलिस वाले हैं नहीं जब आएंगे हम तुम्हारे वहाँ भेज देंगे फिर हमको मालूम पड़ा आपके उन्होंने आधा पार्टीशन मार चुके हैं फिर हम लोग गए वहाँ पे कि भाई मेरे बेटे ने फोन किया अब बाहर इधर आओ बोले वो अंदर आके पार्टीशन मार रहे सब तोड़ के तो वहाँ गया पहुँचने के लिए फोलने के लिए कि भाई क्यों मार रहा है क्यों कर रहा है तो हम लोग को वहाँ पे उन लोगों ने मारे मेरे बेटे को कोते से मारे जिसको अभी पच्चीस तीस से तीस टाका लगा है अभी मौत हम जिंदगी के मौसम में है मेरा भी हाथ पेचो रहा है भाई। सर में मार लगा है अभी सिरे स्टेंट करने का दिया है ये मेरे पास में रिपोर्ट है जो मैंने दोपहर में देखे आया था और ये अभी मेरा शाम का रिपोर्ट है जब मैंने मेरे बच्चों को मेरे को मेरे बेटों को मारे पंद्रह बीस जनों ने कम से कम ये तो बीस जनता के पास में पैप हथियार लाठी सब थे वो खाली हमने तब बोले कि भाई क्यों मार रहे क्यों जो कब्जा कर रहे तो बोले तू क्या है तेरे को तो यही गिरफ्टा डालेंगे बोले हम लोग तू जानता नहीं बोले हमारे को अभी हमारी पॉच का तक के बोले ऐसे वो लोग बोलने लगे पुलिस ने मैं खुद मेरे बोलू को यह वन करना चाहता हूँ कि मेरे बेटों को अगर कुछ कम कम ज़्यादा होता है तो इनको हिसाब चाहिए